तो हम लोग का पास आ गया, देखे 110 ना बजाज सिटी। हाँ तो निकल करो गाड़ी को, हाँ मारो सेल्फ मारो, करते स्टार्ट। देखे इसका प्रॉब्लम, पिकअप मत दो, देखे क्या आवाज़ कर रहा है, शुरू हो गया, ठीक है ना। डायरेक्ट कौन चीज़ आवाज़ कर रहा है, देखे लगता है केरंग डेथ हो गया इसका, ठीक है ना। देखो थोड़ा पिकअप देना उधर से, हम दिखाते बंद करो, गाड़ी बंद कर दो, खुलो सीट पैनल खुलो। तो दोस्तों अभी हम लोग फटाफट से इसको खोलते और देखते इसके अंदर हुआ क्या। अक्सर लगता है कनेक्टिंग सीज हो गया ऐसा ना, तो खुलने का बाद भी पता चलेगा दोस्त क्या प्रॉब्लम है। तो मेरा ख्याल से तो 90% पिस्टन बदलने से हो जाएगा। इसका हम लोग चेंज करने वाला है भाल्व पिस्टन, ठीक है ना। सिर्फ वही, गाड़ी सही था, इंजन ऑयल नहीं था, थोड़ा सा पिकअप दिया ऐसा सीज हो गया। तो डाला इंजन ऑयल, धुआं मारना शुरू, आवाज़ निकल गया। ये पिस्टन का साउंड है 100%। देखिए टिंग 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 कर रहा है ना। चलो बंद करते फटाफट से, हम लोग इसका खुलते हैं हेड ब्लॉक, ठीक है ना। फटाफट से साल भी खुल लेते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए दुकान पूरा धुआं हो गया यार। चलो फटाफट से खुलते इसको। तो टैंक खुल गए दोस्तों, देखिए चलो खुलो, हर चीज़ खुलो, हेड ब्लॉक निकालो। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे दोस्तों, 5 मिनट का अंदर सब चीज़ खुल देंगे, 5 मिनट हार्डली। काई दोस्तों यहाँ पे 2 आदमी लग गया, अभी हम भी लगेंगे, 3 आदमी लग जाएंगे, ठीक है ना। हार्डली 5 मिनट टाइम लेंगे, 5 मिनट के अंदर खुल दी थे। तो दोस्तों लोग खुलना स्टार्ट कर दिया। देखिए आप नंबर बोल्ट हम खुल गए, अभी इसको खुलते, पलक खुलते पहले। हाँ लगभग खुल गया। तो दोस्तों कार्बोरेटर का इंसुलेटर का 8 नंबर बोल खुल रहा है अभी टाइमिंग चेक फटाफट से खुल लेते। तो दोस्तों ये एलेंकी थोड़ा जाम पकड़ लिया, 6 नंबर का एलेंकी बहुत ही जाम है दोस्तों। करीब 1 मिनट हो गया, देखिए बहुत जाम खुला, लूज तो हो गया मगर बहुत जाम। तो फटाफट से खुल लेते इसको, गिरो मत। तो दोस्तों फिलहाल खुल चुका है। हाँ यहाँ पे हवा होल्डिंग हो रहा है इसमें। चलो हो फटाफट से निकाल लेते। तो दोस्तों थोड़ा सा स्टेट में प्रॉब्लम हो रहा है। तो दोस्तों अभी हम लोग हेड उठाते, चलो उठाओ धीरे धीरे, मेरा आदमी को लगा दे हेड में उठाने में। चलो छोड़ो, चेन को छोड़ो, फिर पकड़ो, तार खुलो हैं सारे, यहीं पे पकड़ो, हाथ हटाओ वहाँ से। तो दोस्तों देखिए अभी, हाँ अब इसका थोड़ा लाइट जला लेते हैं। ये कहाँ पिस्टन तो नहीं हिल रहा है दोस्त, मगर सीज हो गया पक्का। चलो फटाफट से निकालते। हाँ चलो हेड गिस्किट उठाओ, हेड गिस्किट उठाओ ना पहले। तो हेड गिस्किट उठाते और देखते साइड कनेक्टिंग गया या पिस्टन गया, नहीं तो इंजन खुलना पड़ेगा। फटाफट से खुल देंगे, आधा घंटा 40 मिनट लगेगा खुलने में। तो हम तो उम्मीद करते हैं शायद पिस्टन से काम निकल जाएगा सब। हालत बहुत ख़राब है, इंजन गलत था शायद। चलो ये सेंसर खुलो ऐसे। तो फटाफट को सिलेंडर को हम लोग ओपन करते हैं। खुलो खुलो, आने दो। चलो छोड़ो, टाइमिंग चेंज छोड़ो, निकालो बोलोक निकालो ना तुम्हारा, इसे इधर से निकालो। बोलोक तुक पकड़वा बोली, सीधा पकड़, सीधा करके ये टान के राखी ठोक। देख देख लूज कर दो, टाइमिंग चेंज देख लो, तू राखे तो बर्बाद कर बोती रखना। तो दोस्तों देखिए ये पिस्टन सीज हो गया, ठीक है ना। देखिए दोस्तों सीज होने का कारण टिंग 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 साउंड आ गया। यहाँ पे कपड़ा घुसा हुआ, लॉक खुला अच्छा से। सिलेंडर दो थोड़ा, इधर कुछ तो हुआ दोस्त इसका अंदर। तो इधर सीज हो गया, ये देखे फुल सीज हो गया, इसलिए टिंग टिंग आवाज आ गया। इसका मतलब हम लोग का कनेक्टिंग बिल्कुल सही है। देखिए बिल्कुल इधर सीज होगा ना, कनेक्टिंग देखता, हाँ कनेक्टिंग सही है। साइड पे ले, ऐसा ऊपर नीचे नहीं है, बिल्कुल सही चलेगा।
तो फटाफट से खुलते हम लोग डालेंगे इसका भाल पिस्टन और गाड़ी हो जाएगा सक्सेस। तो दोस्तों लॉक भी सीज हो गया ना, थोड़ा ठुक के निकालना पड़ेगा। अभी पिस्टन पिन निकालने में कितना टाइम लगेगा मालूम नहीं है। आज तो दोस्तों अक्सर हम लोग खोल ले, ठीक है ना, थोड़ा दिक्कत हुआ मगर निकल गया। देखिए ये क्या हो गया, बिना मोबाइल का चलती ऐसा हो गया। तो आपको सुने के मैकेनिक का पास चेकअप कराना चाहिए इसमें इंजन ऑयल है या नहीं। मतलब हम लोग का जैसा खून होता है ना शरीर में, इसका होता है खून मोबाइल या इंजन ऑयल, ठीक है ना। हम लोग का एरिया में अक्सर दोस्त मोबाइल ही बोलते, ज़्यादातर 90% मोबाइल ही बोलते, मगर उसमें लिखा हुआ था इंजन ऑयल ऑयल। तो गाड़ी का हो गया खून सूख जाने का कारण पिस्टन सीज हो गया, ठीक है ना। मान चलो किडनी गली जैसा ये। तो इधर भी देखें लाइनर पूरा घिस चुका है। अब इसमें 25 लगेगा या 50, वो अभी लेद बोला मैकेनिक ही बोल सकेगा। अगर उन्होंने कटिंग करेगा पहले थोड़ा सा, अगर इसका हट गया तो 25 लगेगा, अगर इसका थोड़ा बहुत दिखाई देगा तो 50 करेगा। अगर इसका दिखाई देगा एक दो इसका, तो क्या होगा, आपका गाड़ी 2 महीना या 3 महीने में धुआं बनना फिर से स्टार्ट हो जाएगा। इसका नहीं रहेगा, पिस्टन अच्छा मिलेगा, बोरिंग अच्छा मिलेगा, 2-3 साल चल जाएगा। अगर आप क्या कीजिएगा, मोबाइल डाल दे, आप 6 महीना साल भर हो गया चेंज नहीं किए, तो फिर से गाड़ी खत्म। तो समय समय पर मैकेनिक के पास इंजन ऑयल चेकअप कराना चाहिए, इसमें इंजन ऑयल है या नहीं। तो हम लोग फटाफट से भेजते इसको किसानगंज, बोरिंग करते फिर इसमें फिटिंग करते हैं। और इसमें क्या लगेगा दोस्तों, आ जाओ भाई, आ जाओ अभी तक। ये दोनों भाल्व हम लोग नया लगाएंगे, ठीक है ना। ये बजाज सुन साबी लाते हैं हम लोग, यहाँ पे गारंटिंग करेंगे। और मेरे आदमी को सिर्फ भेजते या सिलेंडर लेकर ये अपना हाथ से कर लेंगे, ये भेजेंगे किसानगंज। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों जरूर शेयर कीजिएगा। इसमें टोटल कितना खर्चा होता है हर एक चीज हम शेयर करेंगे। तो फटाफट से हम लोग इसका रिपेयर शुरू करते हैं और इसको भेजते हैं किसानगंज। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।